It's a new session. This is session number 9, probably the last session as far as textual work is concerned. But still, we have to do plenty of objective questions, right? Okay. Well, it's from exercise 7.3 and the question number 3 again. Okay. Let's see the statement. Find the area of triangle. Area of triangle. We have got area formula. Of triangle formed. This triangle which is formed by joining the midpoint. By joining the midpoint of the sides of triangle whose vertices are. This 3. And there is one more question. Find the ratio of this area and the area of the given triangle. That we'll see next. But let us put this information in diagrammatic form. Uska hum diagram draw kar denge. Ab mujhe pata hai ki wo behtar hai kya that column ya table. But yeah, I'll put the diagram. Solution. We have one triangle. We'll name it as ABC. Here is one triangle ABC. The ordered pairs representing them are given. A is 0, 1, minus 1. B is 2, 1, and C is 0, 3. Find the area of triangle. Not ABC. Find the area of triangle formed by joining the midpoint of this triangle. So let me say the midpoint of triangle AB is P, the midpoint of this is Q, and this one is R. Is that okay? R, R. In ordered pair, mujhe sabka likhna hoga. Okay. For P, I'll say x1, y1. This one x2, y2. This one x3, y3. This assignment of coordinates, I've done little bit smartly. So that our formula to find area of triangle PQR remains the same. Area formula remains the same. X1 into bracket, half of whatever jo bhi hai. Phir bhi takleef to hai. Q, because in the next question, bataya gaya hai, to find the ratio of area of this triangle. Let me draw that triangle PQR. Alright? And the area of given triangle. The green triangle is the given triangle. Matlab, uska bhi to area dhoondna hai. Okay? Uska bhi area dhoondna hai. So we'll have to find the area of both the triangles. इसको x1 y1 क्या कहूंगा? I'm going to call it as A, B, C, D and E, F. Is that clear? Okay? थोड़ा ज्यादा काम हो रहा है लेकिन मैं करूंगा. Point x coordinate, y coordinate. Alright? Which are the points? First, A, B, C. क्या है? A, B, C, D, E, F. बोलिए 0, minus 1. बोलिए 2, 1. And 0, 3. ये 0 जब होता है थोड़ा खुश होना. Right? चलिए. Especially, X coordinate. क्योंकि 0 into bracket 0 ही हो जाएगा. Let me first find out area of alright. मैं एक काम करूंगा children. मेरे पास एक काम है. मैनेज कर लूंगा. चलिए.
P Q R. ए चिल्ड्रन एक्स कोऑर्डिनेट जो x1 y1 है, फिर x2 y2 है और x3 y3. चलिए कैलकुलेशन करके कर देता हूं. व्हाट इज P? द मिड पॉइंट ऑफ AB. सो दैट इज A प्लस C अपॉन 2. द x कोऑर्डिनेट x1, आई राइट दैट फॉर्मूला, A प्लस C अपॉन 2. बोलिए y कोऑर्डिनेट B प्लस D अपॉन 2. y कोऑर्डिनेट इज व्हाट? B प्लस D अपॉन 2. x2 दैट इज मिड पॉइंट, क्यू इज मिड पॉइंट ऑफ बी सी, तो C प्लस E अपॉन 2. C प्लस E अपॉन 2 और y कोऑर्डिनेट D प्लस F अपॉन 2. राइट? आप अच्छी तरीके से ये लिखना. राइट? वन मोर. एंड व्हाट इज दैट? x3 दैट मीन्स r इज मिड पॉइंट ऑफ AC, सो x3 विल बी a plus e upon 2. एंड y कोऑर्डिनेट y3 विल बी b plus f upon 2. ऑलराइट, ओके. अब मैं डायरेक्ट लिखूंगा ओरल. व्हाट इज a? 0. 0 प्लस 2, 2 डिवाइड बाय 2, 1. B प्लस D, माइनस 1 प्लस 1, 0 अपॉन 2, 0. दैट इज 0. ठीक है. X2, C प्लस E बाय 2, C2, E 0, 2 प्लस 0, 2 डिवाइड बाय 2, 1. D प्लस F, 1 प्लस 3, 4 divided by 2. 2. Alright. And X3, A plus E, 0 plus 0 divided by 2. 0. Or Y3, minus 1 plus 3, plus 2 divided by 2. 1. Bas, we'll write the formula. Now, by area formula, area of triangle ABC, ABC is equal to half into, be careful, ABC, यहां है ABC, so ये अपने x coordinate, so A into bracket plus C into bracket plus E into bracket. ओके, ये आ गया ना. तो नेक्स्ट बी माइनस एफ, वाई कोऑर्डिनेट ना है, ये तकलीफ रहेगी. डी माइनस एफ, ये बी को छोड़ दो, तो डी माइनस एफ. अब सी आ गया, तो डी को छोड़ दो, एफ माइनस बी. आर यू गेटिंग मी? अब ई को छोड़ दो, ऊपर चले जाओ, तो बी माइनस डी. आर यू गेटिंग मी? बस आपको वैल्यू डालनी है. A 0, मजा करो. B 1 माइनस F 3 प्लस C दैट इज 2, F दैट इज 3 माइनस D माइनस 1, सो प्लस 1 हो जाएगा, प्लस E 0, 0 इंटू B माइनस 1 माइनस D माइनस 1, सो दैट इज इक्वल टू, नो नीड टू राइट 0 इंटू एनीथिंग, 0 प्लस 2 इंटू 4 प्लस 0, है कि नहीं? सो हाफ ऑफ एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ ए, द मॉड्यूलस ऑफ ए, सो हाफ ऑफ प्लस 8 एंड दैट इज 4 स्क्वायर यूनिट. दिस इज एरिया ऑफ ट्राइंगल एबीसी. एरिया ऑफ ट्राइंगल एबीसी. ऑलराइट, आई टेक अ स्क्रीनशॉट नाउ, राइट, और यू कैन टेक स्क्रीनशॉट फॉर योर राइटिंग. But I'll have to remove this part now. I'll keep only this. Now I have to find the area of triangle. This I'm going to call it result number 1. Similarly, we get area of triangle
PQR. हमने वो निकाल के रखा है, यहाँ ही लिख देना बाय मिड पॉइंट थ्योरम, बाय मिड पॉइंट थ्योरम ना, मिड पॉइंट फॉर्मूला, बाय मिड पॉइंट फॉर्मूला हमने कर दिया है टेबल में. ऑल राइट, ये फॉर्मूला को हमारी x1 वाली लगेगी, सो दैट इज हाफ इंटू एक्स वन इंटू वाई टू माइनस वाई थ्री, वो तो हमें याद है, एक्स टू वाई थ्री माइनस वाई वन प्लस एक्स थ्री वाई वन माइनस वाई टू, दैट इज इक्वल टू हाफ इंटू. ये फॉर्मूला न भी लिखे तो चलेगा, बिकॉज वी हैव यूज्ड द वर्ड सिमिलर डायरेक्ट वैल्यू. चलो, व्हाट इज एक्स वन वन इंटू वाई टू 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 माइनस वाई थ्री वन प्लस एक्स टू वन इंटू वाई थ्री वन माइनस वाई वन जीरो प्लस एक्स थ्री जीरो इंटू वाई वन जीरो माइनस वाई टू टू. ऑलराइट, दैट इज इक्वल टू हाफ इंटू वन प्लस वन इंटू वन प्लस जीरो, दैट इज हाफ इंटू वन प्लस वन, that is half of 2 and that is half of plus 2 and that is 1. गड़बड़ हो गई लगता है. एरिया बराबर है, श्योर, ठीक है. एरिया ऑफ ट्राइंगल PQR इज इक्वल टू, या 2 2 कैंसिल, सो 1 स्क्वायर, कॉल इट रिजल्ट नंबर 2. अब 9th स्टैंडर्ड का रिजल्ट याद करो. The area of triangle formed by joining the midpoints of sides of a triangle is 1/4 the area of original triangle. ये चारों का same होगा, equal, they are congruent. So ये दोनों equal, ये दो congruent, ये दो congruent, means all four are congruent. So area of red triangle, which is formed by joining the midpoint of sides of original triangle, okay, is 1/4 the area of original triangle. अब हमको रेशियो ढूंढने को बोला है ना, साइल फाइंड द रेशियो. नाउ पहले क्या बोला, फाइंड द रेशियो ऑफ दिस एरिया, एरिया ऑफ ट्राइंगल PQR टू द एरिया ऑफ गिवन ट्राइंगल, दैट इज ट्राइंगल ABC इज इक्वल टू, बोलिए PQR का कितना आया, वन, अपॉन उसका कितना आया, फोर बाय वन एंड रेशियो बोला, तो एरो करके लिख दो, दैट इज इक्वल टू वन इज टू फोर, रेशियो इज वन इज टू फोर एंड दैट इज इट जस्टिफाइज द रिजल्ट दैट वी हैव सीन इन स्टैंडर्ड 9. ऑलराइट, ओके, विल सी द. ऑलराइट, सो नाउ लेट्स सी द नेक्स्ट वन, इट इज क्वेश्चन 5 एंड द लास्ट वन ऑफ द एक्सरसाइज फॉर मी टू सॉल्व. ऑलराइट, ओके, फाइन, लेट्स सी द क्वेश्चन. You have studied in class 9 that median of a triangle divides it into two triangles, alright, of equal area. Do you remember? चलिए recall करते हैं. ये एक triangle है. I purposely put one side short and other long. A, B, C. or C. डेफिनेटली बेस के ऊपर मैं एक मीडियम ड्रॉप कर लेता हूं, राइट, सो आई चूज वन मिड पॉइंट डी ऑफ बी सी एंड इफ आई कनेक्ट बी विद ए, दिस ब्लैक लाइन सेगमेंट इज कॉल्ड मीडियन. सो विच टू ट्राइंगल्स वी गॉट ऑफ ट्राइंगल एबीसी, करेक्ट, ए बी डी एंड ए डी सी, नो डाउट दे आर नॉट कॉन्ग्रुएंट बट they always have equal area. If this is 50 square units, this also would be 50 square units. So this is the result that you have seen. Hum verify karenge. Kaise verify karenge? How do you define? Area of this triangle is equal to area of this triangle and that is half the area of triangle. You have to find area of three triangles. Triangle ABC, triangle ABD, triangle ABC. But right now, I can find only area of triangle ABC because AB and C
या कोऑर्डिनेट्स आर गिवन, डी इज नॉट गिवन, बट व्हाट इज ए डी? सो व्हाट इज डी? सो यूजिंग मिड पॉइंट फॉर्मूला यू विल गेट डी. देन वी हैव ऑल फॉर ट्राइंगल एबीडी एज वेल एज एडी. ऑलराइट, ठीक है, समझ में आ गया? बस मैं वो टेबल बना देता हूं. पॉइंट एक्स कोऑर्डिनेट, वाई कोऑर्डिनेट, पॉइंट ए बी सी और डी. एक्स वन, एक्स टू, एक्स थ्री, और एक्स एक्स वाई. आप जो कहते हैं वो ट्राई करते हैं, है? लेट्स ट्राई दैट इंस्टेड ऑफ कॉलिंग दैट, क्योंकि यहां तीन ट्राइंगल है. सो आई विल कॉल दिस एज ए वन ए, बी वन बी, सी वन सी और डी वन डी, ठीक है. व्हाट इज ए वन? फोर. ए टू? माइनस थ्री. बी वन? थ्री. बी टू? माइनस टू. सी वन? फाइव. फाइव है ना, फाइव. सी टू? टू. इसका तो पता नहीं, हम लिख देते हैं और अब चेंज ही कर देते हैं. व्हाट इज डी वन? ओके, ये ए वन ए टू, ये बी वन बी टू, ये सी वन सी टू, ये डी वन डी टू. व्हाट इज डी वन? बी वन प्लस सी वन डिवाइड बाई टू. बी वन प्लस सी वन डिवाइड बाय टू. बी वन थ्री है और सी वन फाइव है. थ्री प्लस फाइव एट. एट डिवाइड बाय टू इज फोर. व्हाट इज डी टू? बी टू प्लस सी टू डिवाइड बाई टू. बी टू प्लस सी टू डिवाइड बाई टू, ये रहे बी टू और सी टू. माइनस टू प्लस टू जीरो अपॉन टू जीरो हो गया. और यहां लिख देंगे इसी को बाय मिड पॉइंट फॉर्मूला. बाय मिड पॉइंट फॉर्मूला आपके टेबल में ही हो गया, राइट? बोलिए, बाय एरिया फॉर्मूला वी हैव एरिया ऑफ ट्राइंगल एबीसी. एरिया ऑफ ट्राइंगल एबीसी इज इक्वल टू हाफ इंटू. चिल्ड्रन देख लीजिए ना, ए बी सी, ये एक्स कोऑर्डिनेट है. सो ए वन इंटू ब्रैकेट प्लस बी वन इंटू ब्रैकेट प्लस सी वन इंटू ब्रैकेट हो गया. ए वन को कट कर दो, बी टू माइनस सी टू, बी टू माइनस सी टू. बी वन को कट कर दीजिए, सी टू माइनस ए टू, सी टू माइनस ए टू. सी वन को कट कर दीजिए तो ए टू माइनस ए टू माइनस बी टू. सो दैट इज इक्वल टू हाफ इन टू. बोलिए, ए वन फोर, बी टू माइनस टू, माइनस टू अगेन, प्लस बी वन थ्री, सी टू टू, माइनस ए टू माइनस सिक्स बिकम्स प्लस सिक्स, प्लस सी वन फाइव, ए टू माइनस सिक्स, माइनस बी टू माइनस ऑफ माइनस प्लस. ऑलराइट, सो दैट गिव्स मी हाफ ऑफ फोर इंटू माइनस फोर, प्लस थ्री इंटू एट, प्लस फाइव इंटू माइनस फोर, करेक्ट? सो दैट इज हाफ इंटू माइनस सिक्सटी प्लस ट्वेंटी फोर प्लस ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी. So that is half into same sign, total minus 36 plus 24. That is half of minus 12, but that is half of 12, and that is 6 square units. Result number 1. And this is area of triangle ABC. All right, result 1. मुझे निकालना पड़ेगा. All right. Similarly, we get area of triangle ABC.
ट्राइंगल ए बी डी. चिल्ड्रन सिंस आई यूज द वर्ड सिमिलरली आई एम गोइंग टू राइट डायरेक्टली बी कैप हाफ इंटू एवरी वन लुक वेरी क्लियर ए बी डी એટલે 4 ઇન્ટુ બ્રેકેટ પ્લસ 3 ઇન્ટુ બ્રેકેટ પ્લસ 5 ઇન્ટુ સોરી સોરી લાસ્ટ યા લેટ મી ટેક એ બી એન ડી 4 ઇન્ટુ બ્રેકેટ પ્લસ 3 ઇન્ટુ બ્રેકેટ પ્લસ 4 ઇન્ટુ બ્રેકેટ 4 ઇન્ટુ બ્રેકેટ પ્લસ 3 ઇન્ટુ બ્રેકેટ પ્લસ 4 ઇન્ટુ બ્રેકેટ સબ પોઝિટિવ હી હૈ ના નાઉ યે નિકાલ દો સો બી 2 માઈનસ બી 2 એટલે માઇનસ ટુ માઇનસ ઝીરો રાઈટ ફિર થ્રી વાળા એ નિકાલ દો તો ડી ટુ માઇનસ એ ટુ ઝીરો માઇનસ ઝીરો પ્લસ ઓર ફોર વાળા એ નિકાલ દો સો એ ટુ માઇનસ બી ટુ માઇનસ સિક્સ માઇનસ ઓફ માઇનસ પ્લસ ટુ સો દેટ ઇઝ હાફ ઇન ટુ ફોર ઇન ટુ માઇનસ પ્લસ થ્રી ઇન ટુ સિક્સ प्लस फोर इंटू माइनस क्लियर सो हाफ इंटू एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ माइनस ए प्लस ए माइनस सो दैट इज हाफ ऑफ माइनस 24 प्लस 18 दैट इज हाफ ऑफ हाउ मच माइनस 6 दैट इज हाफ ऑफ 6 एंड दैट इज 23 स्क्वायर मीटर्स दिस इज एरिया ऑफ ट्रायंगल AB. I am going to call this as result number 2. इसका 3 आया तो इसका भी 3 आएगा और दोनों का टोटल मिलके 6 वो तो है. Are you getting me? यहां से मैं निकाल देता हूं. सिमिलरली वर्ड लिखा है ऑलरेडी इससे चल रहा है सो आई पुट द वर्ड एंड एंड एरिया ऑफ ट्राइंगल एडी या एसीडी एसीडी लिखेंगे तो ऑर्डर में आएगा ए फिर सी और फिर डी और राइट तो वो ऑर्डर में लिखते एंड एरिया ऑफ ट्राइंगल एसीडी इज इक्वल टू जिसको समझ में नहीं आया फिर से ध्यान दे ए सी और डी माइनस सिक्स इंटू ब्रैकेट सॉरी 4 into bracket plus 3 into bracket. नहीं, यहां देखना है ना मुझे 4 into bracket plus 5 into bracket plus 4 into bracket. 4 into bracket plus 5 into bracket plus 4 into bracket. पहला 4 ये वाला है राइट फिर आपको ये दो लेना है सो 2 माइनस 0 फिर 5 5 वाला ये निकाल दो तो ये टिक और ये टिक 0 माइनस ऑफ माइनस 0 प्लस फिर प्लस को ये निकालना है तो ऊपर का दो ए और सी माइनस 6 माइनस 2 माइनस 6 माइनस 2 सो दैट इज हाफ ऑफ 4 इंटू 2 प्लस 5 इंटू 6 प्लस 4 इंटू माइनस 8 सो दैट इज 12 इंटू 8 प्लस 30 माइनस 32 सो दैट इज हाफ इंटू सेम साइन टोटल 38 माइनस 30 दैट इज हाफ ऑफ मॉड्यूलस ऑफ 6 दैट इज हाफ ऑफ 6 एंड दैट इज 3 दिस इज एरिया ऑफ ट्राइंगल ए सी डी रिजल्ट नंबर 3 रिजल्ट नंबर 3 इज दैट क्लियर श्योर बस अब सीधा हम लिखेंगे हमको समझ में आता है ना एरिया ऑफ ट्राइंगल एडीसी इज इक्वल टू एरिया ऑफ ट्राइंगल एबीडी क्योंकि दोनों तीन तीन है बाय रिजल्ट 3 एंड 2 एंड दैट इज हाफ ऑफ दिस बिकॉज दैट इज 6 यू अंडरस्टैंड सो स्ट्रेट अवे वी कैन राइट नाउ बाय रिजल्ट 1 2 एंड 3 इट फॉलोज दैट बाय 1 2 एंड 3 It follows that area of triangle ABD is equal to area of triangle ACD is equal to half of area of triangle ABC.
वेरी फाइन. इज दैट क्लियर? सो दैट वॉज द रिजल्ट ऑफ स्टैंडर्ड 9. ऑल राइट, ओके. So children, let us see one more sum, and it is from an optional exercise. It's exercise 7.4, question number 2. It has a close connection with the kinds of sums we have solved earlier. Find the relation, that means one equation, between x and y. All right, any equation in which x and y both are involved, nothing else. And you can make x subject of the formula or y subject of the formula. In other words, you can write x in terms of y or y in terms of x. And that is the relationship between x and y. If points, these three are collinear. कौन सा concept use करेंगे? The points are collinear. So no triangle is formed. So if you consider area of triangle ABC, it's always going to be zero. All right. So there are form लिख देते हैं point x coordinate, y coordinate, definitely ABC, x1 y1, x2 y2, x3 y3. This is x and y. This one is y and 2 and 7 and 0. All right. How are these 3 points A, B, C? Collinear. A, B, C are collinear. Collinear. Why? Collinear. Therefore, area of triangle A, B, C is equal to 0. Now the formula, left hand side. पहुंचुओ राइट हैंड साइड इक्वल टू जीरो लिखना. सिर्फ फॉर्मूला लिखकर बैठ जाते हैं. हाफ ऑफ एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ एक्स वन इन टू वाई टू माइनस प्लस एक्स टू इन टू वाई थ्री माइनस प्लस एक्स थ्री इन टू वाई वन माइनस वाई टू इक्वल टू जीरो. सो दैट इज हाफ ऑफ एक्स वन एक्स y2 2 है माइनस y3 0, x2 पॉजिटिव वैल्यू है प्लस y, y3 0 माइनस y, प्लस x3 7 है, x3 इज 7, y1 y और माइनस y2 2 एंड दैट इज इक्वल टू 0. टेक 2 ऑन अदर साइड. सो राइट हैंड साइड पे 0 मल्टीप्लाइड बाय 2, सो सिर्फ एब्सोल्यूट वैल्यू बचा x इंटू 2 प्लस 1 इंटू प्लस, ये डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा 7 बाय माइनस 14. सो देयरफॉर एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ 2x माइनस y प्लस 7y माइनस 14 इज इक्वल टू 0. सो दिस गिव्स मी 2x प्लस 6y माइनस 14 इज इक्वल टू 0. टू कॉमन निकलता निकाल सकते हैं एक्चुअली. बोलिए 2 इज कॉमन, सो x प्लस 3y माइनस 7 इक्वल टू 0. आप ओके, सो 2 ऑन अदर साइड विल डिवाइड, सो एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ x प्लस 3y माइनस 7 इज इक्वल टू 0 अपॉन 2. नाउ यू हैव टू बी केयरफुल. आप एब्सोल्यूट वैल्यू निकाल रहे, अंदर अननोन है, वेरिएबल है, सो यू राइट प्लस ऑफ और जो एब्सोल्यूट वैल्यू है वो गया, मॉड्यूलस गया, सो स्मॉल ब्रैकेट में एक्स प्लस थ्री वाई माइनस सेवन दैट इज इक्वल टू, वो तो जीरो ही बन जाएगा. सो देयरफॉर प्लस ऑफ ब्रैकेट जो भी है इज इक्वल टू जीरो और माइनस ऑफ ब्रैकेट जो भी है. फॉर्चुनेटली यहां कुछ चेंज होने वाला नहीं. दिस इज वॉट एक्स प्लस थ्री वाई माइनस सेवन, ओपन द ब्रैकेट एक्स प्लस थ्री वाई इज इक्वल ओके माइनस सेवन इज इक्वल टू जीरो. ये रिलेशनशिप यहां नया नहीं आने वाला है. क्यों? मल्टीप्लाई माइनस वन ऑन बोथ साइड, ये तो अंदर को एक्स प्लस थ्री वाई माइनस सेवन है ना, मल्टीप्लाइंग माइनस वन ऑन बोथ साइड, सो ये प्लस हो गया कि नहीं? और जीरो इंटू माइनस वन इज जीरो ओनली,
therefore x plus 3y minus 7 is equal to 0. Same here. अब x को सब्जेक्ट हो तो फॉर्मूला बनाना चाहते हो तो बनाओ, वरना दिस इज योर रिलेशनशिप. i.e. x इज इक्वल टू माइनस 7 प्लस 7 बन गया और प्लस 3y माइनस. सो दिस इज द रिक्वायर्ड रिलेशनशिप. सो द रिक्वायर्ड रिलेशनशिप बिटवीन x एंड y इन दिस सिचुएशन is x is equal to 7 minus 3y. Or you may say x plus 3y minus 7 is equal to 0. Is that clear? Yes. So children, that's all that we have in this session. Later, in the proceeding sessions, we'll see objective questions. But that will not be on the board. I'll put those videos with pen and paper work. Do you understand? Because कितने 50 ऑब्जेक्टिव्स, सपोज इन वन सेशन आई सिलेक्ट 25 ऑब्जेक्टिव, आई हैव टू राइट 25 क्वेश्चंस हियर एंड दैट विल बी वेरी टाइम कंज्यूमिंग. ओके, चलो, सो सी यू इन द नेक्स्ट सेशन. टिल देन गुड बाय, हैव अ नाइस डे. स्टे सेफ.